नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में ना एक खातून आई। उसने आके अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे और मेरे शौहर के दरमियान मोहब्बत कोई नहीं। उस खातून ने आके अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलूक कोई नहीं, प्यार कोई नहीं। तो नबी पाक ने फरमाया, बुलाओ अपने खामद को। वो खामद आ गए। हुजूर ने ना दोनों मियाँ बीवी का सर जोड़ के दुआ मांगी, अल्लाह इनके दरमियान मोहब्बत पैदा कर दे। हुजूर ने दुआ कर दी, वो चले गए। कुछ दिनों के बाद हज़रत उमर भी साथ थे, हुजूर वहाँ से गुजर रहे थे। वो खातून वहाँ